Hello everyone, I'm Dimple Tyagi is here. Today I will explain you the poem The Brave Little Kite. It is a very interesting poem about two kites. ये two kites के बारे में एक बहुत ही मजेदार कहानी है. इस पोएम में दो काइट्स हैं, लिटिल काइट एंड बिग काइट. बिग काइट लिटिल काइट को उड़ना सिखाने की कोशिश कर रही है, बट जो लिटिल काइट है वो उड़ना नहीं सीख पा रही है. उसे बहुत डर लग रहा है. उसे लग रहा है अगर वो ऊंचा उड़ेगी तो नीचे गिर जाएगी और हर्ट हो जाएगी. बट बिग काइट ने सोचा है कि वो उसे उड़ना सिखा कर रहेगी, चाहे उसे कोई भी तरकीब अपनानी पड़े. फाइनली बिग काइट कहती है कि अगर तुम कोशिश नहीं करोगी तो तुम कभी भी नहीं उड़ पाओगी. ठीक है, आई एम गोइंग एंड यू विल स्टे हियर. वो कहती है कि अगर तुम कोशिश नहीं करोगी तुम कभी नहीं सीख पाओगी. मैं जा रही हूँ और तुम यही रुको. सो लेट स्टार्ट विद द वेरी फर्स्ट स्टैंजा. आई नेवर कैन डू इट, द लिटिल काइट सेड. छोटी पतंग ने कहा कि मैं इसे कभी नहीं कर पाऊंगी, मैं कभी नहीं उड़ पाऊंगी. एज इट लुक्ड एट द अदर हाई ओवर इट्स हेड. जैसे ही वो दूसरों को ऊपर ऊंचाई पर अपने सर के ऊपर देखती है वो ऐसा कहती है. आई नो आई शुड फॉल इफ आई ट्राई टू फ्लाई. ट्राई सेड द बिग काइट, ओनली ट्राई. वो कहती है कि मैं जानती हूँ अगर मैं उड़ने की कोशिश करूंगी तो मैं गिर जाऊंगी. बड़ी काइट कहती है कोशिश करो, केवल कोशिश करो. और आई फियर यू विल नेवर लर्न एट ऑल. बड़ी काइट कहती है अन्यथा मुझे डर है कि तुम कभी नहीं सीख पाओगी, तुम कभी उड़ना सीख ही नहीं पाओगी. बट द लिटिल काइट सेड आई एम अफ्रेड आई विल फॉल. लेकिन छोटी काइट कहती है कि मुझे डर है कि मैं गिर जाऊंगी. द बिग काइट नोडिड. बड़ी काइट अपनी गर्दन हिलाती है. ए वेल गुड बाय, ठीक है, अलविदा. आई एम ऑफ एंड इट रोज टुवर्ड द ट्रंकिल स्काई. वो कहती है मैं जा रही हूँ और वो ऊपर शांत आकाश की तरफ चली जाती है. देन द लिटिल काइट्स पेपर स्टायर्ड एट द साइड. फिर जो छोटी काइट होती है उसके जो पेपर होते हैं, कागज होते हैं, वो थोड़े हिलते हैं. एंड ट्रेम्बलिंग इट सुक इटसेल्फ फ्री फॉर फ्लाइट. और ट्रेम्बलिंग कांपते हुए, हिलते हुए वो अपने आप को उड़ान के लिए आजाद कर देती है. फर्स्ट व्हर्लिंग एंड फ्राइटेंड, देन ब्रेवर ग्रोन. पहले वो घूमती है और डर जाती है, और फिर ब्रेव, बड़ी बहादुर बन जाती है. बड़ी बहादुरी से वो ऊपर उड़ जाती है. अप इट रोज थ्रू द एयर अलोन. ऊपर और ऊपर वो हवा में अकेली उड़ जाती है. टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुड सी द लिटिल वन राइजिंग स्टेडीली. जब तक कि बड़ी काइट नीचे मुड़कर नीचे की साइड कुछ देख पाती जो बड़ी काइट, तो जो छोटी काइट होती है वो बहुत ही हिम्मत के साथ उड़ जाती है. देन हाउ द लिटिल काइट थ्रिल विद प्राइड. और तब जो छोटी काइट होती है इस तरह से गर्व से रोमांचित हो जाती है, ऐसे रोमांचित हो जाती है एज इट सेल विद द बिग काइट साइड बाई साइड. क्योंकि वो बड़ी काइट के साथ अब बराबर बराबर उड़ रही थी, तो उसका रोमांचित होना जायज है. सो लेट स्टार्ट फ्रॉम द नेक्स्ट लाइन. व्हाइल फार बिलो इट कुड सी द ग्राउंड. जब वो ऊपर से जमीन को देखती है, एंड द बॉयज लाइक स्मॉल स्पॉट मूविंग राउंड. और जो बॉयज होते हैं, लड़के होते हैं, वो उसको एक छोटे छोटे धब्बों की तरह ऊपर से दिखाई देते हैं, क्योंकि ऊपर से जो चीजें होती हैं वो हमेशा छोटी ही हमें दिखाई देती हैं. दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर. और वो ऊपर शांत हवा में आराम करती हैं, रेस्ट करती हैं. काइट के रेस्ट करने का मतलब है वो शांत हवा में आराम से उड़ती हैं. एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स वर देयर. वहां पर सिर्फ पक्षी और बादल ही है. ओह हाउ हैप्पी आई एम, द लिटिल काइट क्राई. जो छोटी काइट होती है वो चिल्लाती है, कहती है अरे मैं कितनी खुश हूँ. एंड ऑल बिकॉज आई वॉज ब्रेव एंड ट्राइड. और ऐसा सिर्फ इसलिए हो पाया है क्योंकि मैं बहादुर थी और मैंने कोशिश की. Thanks a lot, and I hope students that you will be able to understand the summary of the poem. See you again.